तो हेलो भाई, फिर से लेके आ चुके हैं। जैसे कि आप लोग देखे थे कि ये नेक बैंड फ्री मिल रहा था मेरे कल के दिन 24 घंटा के अंदर। जो भाई कमेंट किए सबसे ज़्यादा वो ये है। भाई क्या नाम है आपका? स्वास्तिक। तो भाई सबसे ज़्यादा कमेंट किए, पता है कितना किए हैं भाई? कितना किए पता हो कोई हिसाब? भाई 6000 कमेंट से भी ज़्यादा किए हैं ये। तो भाई को दे देते हैं ये नेक बैंड और भाई को पूछते हैं कैसा लगा। तो ये लो भाई आपका गिफ्ट, कैसा लगा भाई? बाकी भाई को क्या कहना चाहोगे जो फ्री में लेना चाहे नेक बैंड? वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि इससे भी धमाकेदार ऑफर के साथ आए, है ना? चलिए भाई, बाकी भाई वीडियो अच्छा लगे ना लाइक करो, कमेंट करो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, ठीक है?